भाई जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पे भीड़ हो गया है और ये एक साइड का खुल चुका है और ये अभी खुला है। एक साइड का खुल गया था, ये अटक गया था टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण और उधर खुल चुका है पहले ही। इधर देख सकते हैं नहीं खुला है, तो पता नहीं क्या होगा इन सब का। ले हो गया कल्याण, टूट गया है अब देख टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण। तो गाइस हम लोग मजे ले रहे हैं। अगर ऐसे ही रह गया तो फिर ट्रेन आने के बाद सबका हादसा हो सकता है, तो कृपया कर जल्दी से। इधर वाला उठा हुआ है, इधर वाला अभी भी गिरा हुआ है यार, क्या हो गया ये।